हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे हमारे जो खांसी के लिए और बहुत सदियों से चली आ रही मेडिसिन है आयुर्वेद में वसाका। वसाका से ही तैयार होती है होम्योपैथिक में जस्टिशिया अडाथोडा। जस्टिशिया अडाथोडा खांसी के लिए, छाती में बलगम और किसी भी तरह की एलर्जी जैसे नाक का बंद होना और छाती जाम होना, इसको ये मेडिसिन ऐसी है कि ये डाइजेशन सिस्टम पे भी काम करती है। आपके डाइजेशन सिस्टम पे भी बहुत बढ़िया काम करती है। तो इसको हम लगातार ले सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए जस्टिशिया अडाथोडा क्यू, जो होम्योपैथिक स्टोर्स पे अवेलेबल होती है। आप कहीं भी जाके जस्टिशिया आड़ा थोड़ा क्यू ले सकते हैं और इसको लगा